हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। और मैं लाई हूँ एक वीडियो, और ये मेरे पर रिक्वेस्ट आई थी जब मैंने एक टॉवल से ड्राई किए थे अपने बालों को, तो ये मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी। तो ये रिक्वेस्ट थी कि आप एक और ये वीडियो बनाइए, और ये वीडियो मुझे कैसे बनाना है तो ये आप पूरा देखिए, जब ये आपको पता चलेगा। पहले मैं नहीं बताऊँगी, ठीक है। और आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो एक बार फिर चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, और ढेर सारा प्यार देना अपने इस चैनल को और वीडियो को प्लीज़ फ्रेंड्स। और सपोर्ट करिए, आपके सपोर्ट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है मुझे, ठीक है फ्रेंड। तो पीछे से आवाज़ आ रही है तो प्लीज़ इस चीज़ को इग्नोर करिएगा, क्योंकि सब्जी वाला है सब्जी बेचने के लिए। तो यहाँ मैंने देखिए अपने आज हेयर वॉश किए थे तो मैंने ये गमछा लिया था ग्रीन कलर का, ठीक है। तो मैंने ग्रीन गमछे से ये मैं बनाऊंगी वीडियो। पहले मैंने ली थी क्या कहते हैं टॉवल, आज मैं ग्रीन गमछे से करूँगी। ये देखिए बिल्कुल अभी अभी बस बाल धो के ही आई हूँ मैं, कुछ नहीं किया है, बस एक बिंदी लगा ली है। तो यहाँ पर देखिए मैं खोल के दिखाऊंगी। मैंने इस तरह से यूँ करके लपेट लेती हूँ करके, ताकि जो ये पानी है ना यहाँ पे मेरे गीले ना हो, ठीक है। तो मैं अपने बालों को मैं आपको करके दिखाती हूँ। मैं ड्राई करूँगी एकदम बिल्कुल से, और गमछा भी काफ़ी गीला हो गया है मेरा, तो मैं ठीक से देखिए। आप साउंड सुनना चाहते हैं तो मैं आपको साउंड सुनाऊंगी इसका। तो मैं आपको पूरा दिखाऊंगी, ठीक है, वीडियो अच्छे से, ताकि ये आपको अच्छे से दिख सके, ठीक है। तो यहाँ पर पहले मैं इस तरफ से पहले अपने बालों को गमछे से ड्राई करूँगी, साफ़ करके अच्छे से, गीला मतलब साफ़ करके कह रही हूँ, पोंछूंगी अच्छे से। और अब मैं झाड़ूंगी आगे के साइड से। और अब मैं कॉम करके दिखाती हूँ आपको, ठीक है। अब मैंने कर लिए हैं से, तो गमछे से तो मैंने कर लिए। अब मैं आपको कॉम करके दिखाती हूँ। आपको पता है फ्रेंड्स कि बिल्कुल भी मतलब अभी मौसम थोड़ा ठंडा होने लग गया है, तो इतनी जल्दी नहीं ड्राई होते हैं बाल, तो आपको पता ही है। तो फिर मैं ड्राई उससे करूँगी, धूप में ही जाके करूँगी अपने बालों को, ठीक है, क्योंकि धूप में ही ड्राई होंगे मेरे बाल। क्योंकि वैसे तो ड्राई होने वाले नहीं है, आपको पता ही है। और आजकल तो फैन की मतलब हवा में भी नहीं होते हैं ड्राई। तो मैं ये ड्राई धूप में ही करके फिर आपको दिखाऊंगी, ठीक है, कि कैसे। ये देखिए मैंने अपने बालों को ये भी कर लिए हैं, ये देखिए, ठीक है। और अब मैं आपसे मिलती हूँ थोड़ी देर बाद, क्योंकि मेरे को ड्राई करने हैं बाल, तो इतनी जल्दी तो ड्राई होंगे नहीं, ठीक है।
और वीडियो कैसा लगे तो बताना फ्रेंड्स। वीडियो पे अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। भाई वीडियो को लाइक तो कर दे करो और सब्सक्राइब भी कर दे करो चैनल को। भाई चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे तो आपको मेरे जो और वीडियोस है कैसे मिलेंगे ये बताइए। तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं थोड़ी देर में। अभी मैं ये ड्राई कर लेती हूँ, बाल थोड़े से बहुत गीले हो रहे हैं। ओके देखिए मेरे बाल ड्राई हो गए हैं, लेकिन उतने अच्छे नहीं हुए हैं क्योंकि मौसम ऐसा ही है ना, क्योंकि अब मौसम ठंडा होने लग गया है तो उतने बढ़िया ड्राई नहीं हुए हैं, फिर भी मतलब हो गए हैं। देखिए और बताइए वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो बाय बाय फ्रेंड्स, अपना ध्यान रखना। वीडियो इतना ही था। अगर रिक्वेस्ट हो तो आप कमेंट करके बोल सकते हैं। तो बाय बाय फ्रेंड्स।